हेलो देश दोस्तों देख सकते हैं आप मेरा डेश्वर्ड यहाँ पर आज का वीडियो हमारे इसे स्टार मॉनिटाइजेशन वाले एप पर है यह कुछ इस तरह भी समस्य आ रही है दोस्तों यहाँ पर लिखा है गो वैक टू दा प्रिबियस पेज सॉरी संथिंग नॉट व इसी बारे में बात करेंगे यह समस्य केमारी है से हम कैसे ठीक कर सकते हैं तो चलते हैं दोस्तों आगे देखते हैं कैसे सही करते हैं इसको तो यहाँ पर दिया हुगा है दोस्तों there was an error while loading this page this mid is incorrect the page not longer exists or you are using an outdated version of the Facebook app इसका मतलाब है दोस्तों हमारा जो यह इस चीज को सपेज को सपोर्ट नहीं कर पा रहा है दोस्तों इसलिए हमें दूसरा एप डाउनलोड करना पड़ेगा जो फेजबुक का में वाला एपैप डाउनलोड करना पड़ेगा मैं लाइट 150 एसक Xu समस्य खे wartव या तो फिर आपका Facebook एप है जो वह अपडेट नहीं है इसलिए ऐसी समस्या रही है तो यदि आप Facebook चलाते हैं तो आपको अपना अपडेट कर लेना है यदि अपडेट नहीं है तो फिर Facebook लाइट चला रहे हैं तो फेसबुक एप डाउनलोड करें तब या यह पेज आपका ख खुल जाएगा तो ठीक है तो हम चलते हैं प्लेस्टोर पर मैं अपने Facebook का लाइट वाला वर्जन इस्तमाल कर रहा हूं इसलिए ऐसी समस्या आ रही है तो फेसबुक एप डाउनलोड करने के लिए फ्लेस्टोर पर चलते हैं आसानी से यह फेसबुक एप हमें फेस्पुक मैंने पहले कर रखा है are download ěसी लिए हुझे कुछ इस तरह कर देख रहा है और यह असानी से थोड़ा नए तोड़ा स्लो आ रहा है इस लिए इसी समय से आ रही है दोस्तों थो हं इसको मैंने पहले से डाउनलोड कर रखा है अब देख सकते हैं ये तो हम इसे खोल कर देखते हैं ये चीज इसमें आ रही है नहीं ठीक है तो हम इसे खोलते हैं दोस्तों ये फिस्ट्वूक अब खुल रहा है दोस्तों मैं अपने डैसबोर्ड पर जाता हूं इस्टार मॉनिटाइजेशन वाली पर क्लिक करता हूं मॉनिटाइजेशन टूल पर जाओंगा दोस्तों यहां इस्टार वाले मॉनिटाइजेशन पर क्लिक करेंगे देख सकते हैं यहां पर मेरा यह पेज खुलकर आ रहा है और कोई भी समस्या नहीं आ रही है दोस्तों बहुत ही अच्छी आसान तरीके से अलागी मैंने कोई अर्निंग नहीं करी है भी इस पर हां लेकिन यह पेज मेरा खुलकर आ गया है तो अभी मुझको इसमें कोई समस्या नजर नहीं आ रही है यह चोटा से इस्व नजर आ रहा है इसको हम सही कर लेंगे बादमें उस हटा देंगे तो अपना यह इस हट जाएगा यहांसे ठीक है तो दोस्तों जानकारी कैसी लगी हमें में मतायेंगा और झाल झाल